सूर्य भगवान को 3 बार त्रिकाल संध्या करने वाले ब्राह्मण 3 बार अर्घ देते हैं, सुबह, दोपहर और शाम। सुबह 4 बजे से लेकर 12 बजे के पहले 11:30 बजे, पौने 12 बजे तक आप जल चढ़ा सकते हैं, पर सुबह 4 बजे का चढ़ाया हुआ जल सबसे उत्तम। सूर्य उदय के पहले सूर्य भगवान के लिए जल देना, अर्थात सूर्य भगवान को स्वागत के लिए आवाहन करना। अब कुछ लोग कहते हैं कि सुबह तो सूर्य भगवान होते नहीं हैं, 4 बजे सवेरे 5 बजे, तो जल चढ़ाएं, किसको चढ़ाएं? सूर्य भगवान हमेशा होते हैं, ऐसा कोई वक्त नहीं है, कोई क्षण नहीं है जब सूर्य भगवान नहीं है। सुबह की बेला 4 बजे, 5 बजे, 6 बजे जल उत्तम है। 7 बजे भी आप जल चढ़ाएं तो कोई नुकसान नहीं।